अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब दोस्त अहबाब भाई उम्मीद हैरियत से होंगे। तमाम भाइयों को दोस्त अहबाबों को अपने चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ पैदा करे और सबको अपने जुमान में रखे। दोस्तों भाइयों, ये गाड़ी मेरे पास है, शेवरलेट पिकअप है और शेवरलेट 2013 है ये जी। कोलोराडो कोई नाम है इसका जी। ये शेवरलेट है पिकअप। तो इसमें मसला ये है जी, गाड़ी सेल्फ नहीं ले रही। ठीक है, प्रेस क्लच टू स्टार्ट इंजन कह रहा है जी। प्रेस क्लच कर रहे हैं तो फिर भी जो है क्लच मैंने देखिए फुल प्रेस किया हुआ है। ठीक है, फिर भी ये देखे जी, फिर भी कह रहा है प्रेस क्लच टू स्टार्ट इंजन, हालांकि इसका मैंने फुल प्रेस किया हुआ है। तो इसको चेक करते हैं जी, पहले स्कैनर लगाते हैं, इसको देखते हैं क्या कोड आ रहा है। गाड़ी सेल्फ नहीं ले रही। स्टार्टर रे कंट्रोल, ये जी स्टार्टर रे कंट्रोल का कोड आ रहा है जी इसमें। तो स्टार्टर रे कंट्रोल का कोड ये उस सूरत में आएगा ECM में, जब ECM देखेगा कि इसकी जो स्टार्टर ले है उसमें कोई कार्बन है या उसी की कोई सप्लाई मिस है। ठीक है जी, तो स्टार्टर ले को ट्रबल शूट करते हैं, नहीं देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। स्टार्टर ले के साथ साथ स्टार्टर ले ये तो एक अलग इशू है, और इसके साथ साथ ये जो मीटर में आप एरर देख रहे हैं, एक मिनट, ये देखिए सर मैं मार रहा हूँ, तो वो कह रहा है जी प्रेस क्लच टू स्टार्ट इंजन। ठीक है, प्रेस क्लच टू स्टार्ट इंजन, ये एक अलग इशू है। ये इसकी जो क्लच है ना, ठीक है, इसके साथ ये मैंने वैसे इसका खोला हुआ है फ्यूज़ बॉक्स, तो इसके साथ तो कोई चीज़ नहीं है, लेकिन इसके बाहर देखता हूँ मैं, इसके बाहर कुछ चीज़ लगी हुई है कि नहीं लगी हुई। यहाँ पे ये क्लच के साथ मैंने सारा इसको खोला हुआ था, कोई स्विच वगैरह नहीं लगा हुआ। यहाँ से बिल्कुल जो है क्लच वाला कोई स्विच नहीं है, तो फिर भी इसका जो है इसमें एरर आ रहा है, वो एक अलग इशू है। और ये जो है अलग इशू है जी। आज वीडियो में दो टाइप के फॉल्ट्स हैं, तो इंशाल्लाह चेक करते हैं जी, इसको देखते हैं क्या मसला आ रहा है जी। वीडियो लाइक करें, दोस्तों भाइयों के साथ शेयर करें, मोटिवेट करें, और चलते हैं जी वीडियो की तरफ। ये तो भाइयों ये ज़रा आप देख लें इसका ज़रा इंजन, ये इंजन है गाड़ी में। ठीक है, और इसका देखें लगा किधर हुआ है, ये स्विच जो है जो पास करता है, इसको सिग्नल को पास करता है, ये देख रहे हैं आप। एक सेकंड, ये नीचे ज़रा देख सकते हैं, ये वाला। ठीक है जी, ये देख रहे हैं आप, इसका फिश उतरा हुआ पड़ा हुआ है। ठीक है, ये मेरे ख्याल से गाड़ी जब कहीं चली या जंप लगाए तो उसका जो फिश जो है ना वो उतर गया हुआ है। ठीक है जी, तो अभी इसका फिश लगाते हैं जनाब, फिश लगा कर कोड को क्लियर करते हैं, देखते हैं जी इसमें, तो देखते हैं क्या मसला आ रहा है। फिश लगाने से गाड़ी स्टार्ट हो रही है या क्या मसला आ रहा है इसमें। क्योंकि फ़िलहाल तो देखा है इसमें कि ये ब्रेक सिलेंडर है, ब्रेक सिलेंडर के साथ ये लगा हुआ है जी स्विच। इसका क्लच को प्रेस करने से ये जो इनपुट लेता है क्लच का और आउटपुट ECM को देता है। तो चेक करते हैं इसको, फिश को लगा के चेक करते हैं जी, देखते हैं अभी जी। पहले मैंने इसको क्लीन कर लिया अच्छे से, बखा किसी डल को उसमें लगाई है, पहले इसको क्लीन किया, फिश को लगाते हैं वापस। एक मिनट, यहाँ पे क्योंकि हाथ ज़रा सही से नहीं प्रेस नहीं हो रहा ग्रिप, इसलिए मैं ज़रा की मदद से इसको प्रेस करता हूँ। ठीक है जी, ग्रिप मारा लग गया। अगर आप कोड को क्लियर करते हैं, कोड क्लियर हो गया जी। चेक करते हैं जिसको सेलेक्ट लगाते हैं, क्लच मैंने प्रेस किया, अभी भी जो है गाड़ी सेलेक्ट नहीं है, अभी भी कोई मसला है गाड़ी में, भी गाड़ी सेलेक्ट नहीं है। ठीक है, लेकिन अभी जो एरर आ रहा था क्लच प्रेस करने वाला,
एरर जो आ रहा था वो एरर चला गया, ये देख रहे हैं आप। ठीक है, अभी मैं क्लच में प्रेस नहीं किया, अभी देखेंगे इसमें आ रहा है प्रेस क्लच। अभी मैं प्रेस कर दिया क्लच को। ठीक है, ये देख रहे हैं, मैं स्लप लगाता हूँ। बोलो मैंने प्रेस किया, अभी देख रहे हैं प्रेस क्लच वाला एरर नहीं आ रहा, लेकिन गाड़ी खुद भी स्लप नहीं दे रही, यानी इसमें और भी कोई मसला है। अभी देखते हैं नतीजे इसको, ये देखेंगे कोड दोबारा से आ गया इसका, अभी कोड दोबारा से आ गया। अभी ये तो हमारा फिश तो हमारा लग गया। मज़ीद इसमें देखते हैं जी क्या मसला है। ये इसकी रिले है स्टार्टर की, ये किसी भाई ने है वायर को डायरेक्ट लगा के ऐसे, ये देख रहे हैं आप। ठीक है जी, ऐसे लगा के सेल्फ बाहर से गाड़ी स्टार्ट की हुई थी जी। भजन ये देखें जी, ये मैंने एक लुपी ली है, ठीक है, और मैं भी ये स्टार्टर की रिले है, ठीक है, स्टार्टर के लिए मैंने निकाली हुई है, ये स्टार्टर की रिले है इसकी। ठीक है, ये एक जंपर मैंने लगाया है, ये मैं बाद में बताता हूँ आपको किस चीज़ का है। पहले इसका अगर चेक करते हैं जी, इसमें सेल्फ लगाने से क्योंकि पहले जब हमने वो स्विच लगाया था वो नीचे वाला, उसके लगाने से एरर तो ख़त्म हो गया था क्लच प्रेस वाला। तो अभी जो है उसके बाद भी जो है रिले का कोड रह रहा था, तो अभी रिले को ट्रबल शूट कर रहे हैं जिसमें क्या मसला आ रहा है। तो रिले में मसला ये आ रहा था कि जब पहले मैंने चेक की थी गाड़ी, तो ये जो वायर है जो मैंने अभी लगाई हुई है चेक करने के लिए, तो इसमें सेल्फ लगाने से कुछ भी नहीं आता था। यानी जब वो पीछे वाला जो ग्रिप मैंने लगाया था ना, जो उतरा हुआ था पहले, वो लगाने से पहले यहाँ पे कुछ भी नहीं आता था, ना करंट ना कोई ग्राउंड आता था। ठीक है, अभी ये देखें मैं गाड़ी को सेल्फ लगवाता हूँ, तो ये देखें अब इसमें वोल्ट आ रहे हैं। अभी सेल्फ लगाओ, हाँ ये देखें ज़रा, सोच ऑन करके सलम, हाँ ये देख रहे हैं जी, ये भी सल्फ लगा रहा है लड़का, तो अभी इसके ना 12 वोल्ट आ रहे हैं। ठीक है, चलो छोड़ के, हाँ ठीक है जी, ये हमारा हो गया ठीक। तो इसमें मेन मसला ये था कि इसका ये देखना, ये मैंने एक ग्राउंड लिया इधर से, ये फ्री थी अर्ली इधर, इससे ग्राउंड ले के मैंने इसको ग्राउंड दे दिया है। ठीक है, तो मसला इसमें ये था, जब जो स्टार्टर ले का कोड आ रहा था इसमें ग्राउंड मिस हो गया था, ग्राउंड नहीं था आ रहा इसमें। ठीक है जी, इस वाली वायर में ये हमारी आउट है जो जा रही है उसको सल्फ को, और ये हमारी मेन है। ये ECM से जो अभी मैंने आपको चेक करवाई है 12 वोल्ट आते हैं जब क्लच प्रेस होता है तो। ठीक है, और ये हमारा ग्राउंड, ये ग्राउंड मिस था इसका, इसकी वजह से जो है गाड़ी सर्व नहीं थी ले रही। 2 फॉल्ट थे गाड़ी में, एक तो ये फॉल्ट था इसका, एक फॉल्ट तो ये था वो नीचे वो वाला जो स्विच है ना इसका, उसका फिश तो उतरा हुआ था, तो उस वजह से जो गाड़ी है को एरर दे रही थी उसमें अंदर LCD में कि क्लच प्रेस नहीं है। वो फिश लगाने के बाद वो वाला एरर चला गया, लेकिन उसके बाद भी गाड़ी ने सेल्फ नहीं लिया। उसके बाद फिर ये स्टार्टर ले में जब मैंने चेक किया तो ये ग्राउंड मिस था। इसका फ्यूज़ बॉक्स का इशू है, फ्यूज़ बॉक्स में बहुत ये शिवर लाइट में मसला आता है। इसका ग्राउंड जो है शिवर लाइट होगी, ताहू और GMC की और गाड़ियाँ जो बड़ी हैं ये पिकअप टाइप जो है, इनमें मसला आता है कि ये ग्राउंड जो मिस कर जाती हैं, ये इसका अंडरग्राउंड जो पॉइंट्स होते हैं ना, ठीक है, उनमें ग्राउंड मिस हो जाता है। तो उसको मैंने खोल के क्लीन भी किया लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ, वो इसलिए मैंने वीडियो नहीं बनाई। तो जब मैंने इसको वापस लगाया फिर मैंने ये वायर जंपर लेके यहाँ से जंपर दे दिया इसको। अब जो है गाड़ी उसका कोड क्लियर कर गई है रिले का। मज़ीद मैं आपको चेक करवाता हूँ, 1 मिनट, रिले वापस लगा के ये रिले लगाते हैं वापस, इसको चेक करते हैं कोड दोबारा। ये कोड चेक करते हैं ज़रा इसका। जी, तो ये देखिए कोड फास्ट एंड फील्ड में जा चुका है, यानी पहले हिस्ट्री में चला गया कोड।
ठीक है जी। पहले गाड़ी सलफ भी नहीं थी ले रही, अब मैं इसको सलफ लगाता हूँ, ये देखते हैं। पहले विदाउट क्लच प्रेस की मैं सलफ लगाने लगा हूँ जी। ठीक है जी, गाड़ी सलफ नहीं ले रही, यानी ओरिजिनल इसका जो इसको ओरिजिनल तरीके से ऑन किया है, कोई बाईपास नहीं किया, सिर्फ वो क्लच जो फ्यूज़ बॉक्स ख़राब होने की वजह से वो जो जंपर लगाया उसकी वजह से लगाया। अभी मैं क्लच प्रेस करता हूँ। ठीक है जी, ये देखें, अभी सलफ लगाता हूँ। ठीक है जी, गाड़ी माशाल्लाह से सलफ ले रही है अभी, ये देख रहे हैं। इसका फ्यूल पंप का भी इशू है, इसका फ्यूल पंप का प्रेशर बहुत लो है, गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। मैंने ऊपर से फ्यूल डाल के इसको स्टार्ट किया था गाड़ी को, तो गाड़ी का यही फॉल्ट था जी। माशाल्लाह गाड़ी ओके हो गई है जी, और कोड भी चला गया है। हाँ जी, कोड चला गया है। नहीं जी, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों भाइयों के साथ शेयर करें जी, अप्रिशिएट करें। तो इंशाल्लाह ऐसे भाइयों की इंफॉर्मेटिव वीडियो लाता रहूँगा जी। जो भाई नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखें, अपने अजीज़ों का भी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़ जी।